India, among the world's largest economies, is among the world's top food producers. Yet, it faces a chronic undernourishment crisis, with 16% of its population malnourished compared to the global average of 8%. A telling case is that of the mandi workers. In Delhi, the workers who carry and sort food all day for the city's 30 million residents remain underfed and can barely afford a decent meal. Azadpur is India's largest wholesale fruits and vegetable market. It receives over 45 lakh tons of fruits and vegetables annually and does business worth 12,000 crore. Yet, thousands of workers in Azadpur get paid a pittance for the essential work they do. They lack any food security or social security. Despite their vital role in the food system, the mandi workers are in a legal vacuum. The Delhi Labour Department does not fix or periodically revise minimum wages for these workers. They are not covered in 29 schedules of employment or categories of work under the Minimum Wages Act. Labour officials told The Wire that the Mathadi law, or a special social security legislation, is pending with the Delhi government since 2019. At the mandi, a government body, the Agriculture Produce Marketing Committee, or the APMC, governs all of the market's activities and the workers' work conditions. Union representatives and the workers estimate that around 50,000 women and men work at the Azadpur mandi, carrying, loading, unloading, stacking, weighing the farm produce. The APMC till 2021 recognized that only 1,277 such workers exist. A vast majority of the workers work directly with the agriculture traders or the commission agents in exploitative conditions at low pay, subject to abuse, which workers and unions compared to being akin to bonded laborers. As per a RTI response, the APMC last revised their pay rates officially in 1980, that is 43 years ago. But since then, the cost of living has gone up manyfold. 35 barson se yahi pe hai. Isi mandi mein kaam. Isi mandi mein aur ek hi farm pe. To jab aap yahan aaye the, tab prati bori kya rate? 50 paise. Aur kitna kilo ka bori? Wo 80 kg se 100 kg tak. Aur abhi kya antar aaya? Abhi rate mein aur kya? अभी 5 रुपये पर पीस है और थोड़ा सा वेट में परिवर्तन हुआ है, अब 50 kg से 60-65 kg तक का कम किए जी जी तो ये भी कैसे हुआ, ये रेट कैसे आप लोगों ने बढ़वाया या क्या कुछ संगठन की तरह काम किए? इस संगठन के सारे साथियों से मिल करके हम लोग हर 2-3 साल पे ना अपनी आवाज़ को उठाते हैं, तब ये हमारे जो मालिक लोग हैं तो कभी भी बार बातें बड़ी हो जाती है, काम से हटा दूंगा, यहाँ से भगा दूंगा, ये बहुत होने के बाद फिर जाके मुश्किल से सुनते हैं तो फिर कुछ पैसे बढ़ाते हैं। जैसे जो आखिरी बार बढ़ा था वो कितना बढ़ा था? आखिरी बार में 50 पैसे बढ़े हैं प्रति बोरी जी। और उससे पहले कब बढ़ाए थे? उससे पहले 3 साल पहले ये 17 में बढ़े थे। तब कितना बढ़ाए थे? वही 50 पैसे जी। किस तरह का महंगाई वगैरह देख रहे हैं, उसका क्या असर पड़ता है? महंगाई तो बहुत 200 गुने बढ़ गए हैं, लेकिन मजदूरी हमारी उतनी स्पीड में नहीं बढ़ती है। 50 पैसे के रेट जी जी। हाँ, मजदूरी बढ़ती है कछुए के चाल में और खेरहे के चाल में महंगाई बढ़ रही है, बड़ी दिक्कत है। जितनी जिम्मेदारी, ईमानदारी, वफादारी से हम लोग काम करते हैं, वैसे मुझे महत्व नहीं दी जाती है, सम्मान भी नहीं दी जाती है, उसके अनुकूल मजदूरी भी नहीं है। एक मजबूरी है अपनी और हम लोग अपना टाइम पास कर रहे हैं। सरकार को इस पर थोड़ा सा ध्यान देने को चाहिए था। मथारी कानून जो था ये बन जाता तो मजदूरों के लिए बहुत बड़ी लाभ होती। इन 1980 फॉर इंस्टेंस द APMC फिक्स द पेमेंट फॉर अनलोडिंग अ 50 किलो सैक ऑफ पोटैटोस एज at 1 rupee 20 paisa. It has not revised this rate in the last 40 years. The workers have tried to organize themselves for increasing it. But a majority of them are landless Dalit migrants and they have extremely limited bargaining power. Even after trying to negotiate, strike work, they have managed to increase the rate in potato, for instance, to 5 rupees per sack. As per data on prices and inflation, 1 rupee in 1981 would now be equivalent to rupees 16.
The current rate of workers' pay is thus less than a third of what the payment rates ought to be when inflation or the rise in cost of living in the past 40 years is accounted for. The workers ask, what does it mean to earn 4 to 5 rupees a sack when a kilo of wheat flour or atta costs 35 rupees a kilo? Who can survive on such terrible wages? They treat us as if we are cattle. कितना साल से ये काम? ये हमारा को कम से कम हो गया 25 साल। काम में किस तरह का कठिनाई आता है? कठिनाई आता है, जोर पड़ता है खींचने में, जैसे बैल घिसता है उसी तरह से मैं भी घिसता हूँ, तो समझो बैल और मैं एक ही समान हूँ। अब मजबूरी है तो करना पड़ेगा, पेट के लिए चोरी नहीं करता हूँ, कमा के अपना खाता हूँ, पसीना चुहाता हूँ। As they labor in the scorching heat, carrying on their backs heavy loads in excess of official norms of 50 kilos, dehydration, heat stroke, fever are common. They often suffer from muscle and joint pain, nasal bleeding, arthritis, and prolapsed discs. Doing the most difficult manual labor, they badly need protein-based foods, whether milk protein or animal protein, but these remain out of their reach as being too costly. और आप जो ये काम कर रहे हैं, आप 80-90 किलो तक का बोरी उठाते हैं, तो वो काफ़ी मतलब इतना भारी मुश्किल काम कर रहे हैं, उसका शरीर पे आप किस तरह का असर देखते हैं? कभी मुश्किल आती है? डॉक्टर के पास जाने पड़ता है, कभी चलते चलते टांग में दर्द होता है, कमर में दर्द होता है, कभी बुखार आ जाता है, डॉक्टर के पास जाने पड़ता है। डॉक्टर क्या कहते हैं? डॉक्टर बोलता है कि कुछ खाया पिया करो, अच्छा से दूध खाओ, फल फ्रूट खाओ, कैल्शियम की कमी है, दर्द इसी वजह से होता है, वजन उठाते हो नस दब जाता है, ये होता है, ऐसे बताते हैं डॉक्टर। मैं उसको क्या बताऊं, हम लोग के तो यही है कि भाई अब बीवी बच्चे के देखूं कि मैं दूध दही खाऊं, फल फ्रूट खाऊं, तो फिर मेरे गांव में बच्चे क्या करेंगे? गांव में कुछ खेती बाड़ी है नहीं, सभी यहाँ से सब मेंटेन करने पड़ता है बच्चों के लिए। और आप जो काम कर रहे हैं वो बहुत वजन उठाने का, 60-70 किलो का बोरी उठा रहे हैं, उसका शरीर पर क्या असर पड़ता है? बहुत डिफेक्ट पड़ता है उसमें, एसिडिटी बढ़ती है, पेट में दिक्कतें आती है, मांसपेशियों में खिंचाव रहता है, और हमारे से भी ज़्यादा परेशान लोग हैं जो कि रेंग करके चल रहे हैं, जो अपनी वजन नहीं ढो पा रहे हैं, वो भी लोग वजन कंधे पे लेके चलते हैं, क्योंकि उनके पीछे बहुत बड़ी समस्या है, खवाई है, दवाई है, बुढ़ापा शरीर है, फिर उनको जीने का मान लीजिए कोई वो बन नहीं पाया है, कोई इसका कोई पॉलिसी नहीं सरकार बना पाई है, इसके लिए बड़ा दुख है। इस आज़ाद भारत में ये कहना जो इस गरीबों के साथ क्या होगा हम जैसे बोलिए, अब यूँ समझ लीजिए जैसे उम्र बढ़ रही है, दवाई की खर्चा बढ़ती जा रही है, कमाई में तो कोई इजाफा हो नहीं रहा, इसलिए बहुत ही मुश्किल। आप जो काम करते हैं ये बहुत मुश्किल काम है ना, और गर्मी में तो और मुश्किल हो जाता होगा, तो किस तरह का मुश्किल आती है ये काम? इसके लिए पूरी देखो ना ये क्या दशा है, जब उठाता हूँ तो जोर पड़ता है इस पे तो करना पड़ता है, पेट के लिए करना पड़ता है। अब मैं अगर किसी को चोरी करूँगा तो चोरी करूंगा तो मारेगा पीटेगा, तो अपना जैसा मेहनत करके कमा ले। हड्डी जोड़ों वगैरह पर? हाँ, हड्डी पर जोड़ों वगैरह पर आता है, हड्डी पर जोर आता है, जब नीचे तो बदल लेके उतरना पड़ता है, जब चढ़ना पड़ता है फटा पे तो उस पर जोर आता है। तो कई लोग क्या एक ही उम्र तक ये कर पाते हैं? ये समझ लो ये कम से कम जिसका 35-40 बहुत हो गया, इससे ऊपर पल्लेदारी नहीं कर पाएगा। उसके बाद आगे क्या मतलब बचा पाते हैं आगे की उम्र के लिए पैसे? आगे के लिए हम लोग थोड़ा बहुत वो बीमा करवा रखे हैं, जीवन बीमा, उसमें जो मिलेगा। अब यहाँ बचना क्या है, खर्चा है, बच्चे को पढ़ाओ लिखाओ, उसमें भी तो खर्चा है। ऐसे ही है मैम, जो ऐसा आज़ाद भारत में इस तरह की गुलामी की ज़िंदगी हम लोग जी रहे हैं। 75 वर्ष का है। हाँ हाँ, आज़ादी, लेकिन इनके बस कागजों में ही आज़ादी है, लेकिन धरातल पे ऐसा कुछ है नहीं। चलिए मालिक लोग ऐसे शब्दों का यूज करते हैं जैसे एक दो व्यक्ति लड़ते हो, इस तरह का व्यवहार 35-35 साल होने के बाद मजदूर के नाम भी ये नहीं जानते। इनको ये लगता है कि जाहिर नाम से पुकारेंगे तो लोग कहेगा इन्हीं का मजदूर है, आगे कोई इनको बेनिफिट देना ना पड़ जाए, इसलिए अब ए, ओ ए, ऐसे करके बुलाते हैं, नाम भी नहीं जानते 35 साल होने के बाद भी। The mandi workers, among the most vulnerable in India's food and farming chain, await any real improvement in their lives. The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।
स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।